जय हिंद, जय जवान, जय किसान। देश के सभी क्रांतिकारी नौजवान साथियों, आज महीने भर लॉकडाउन नहीं हुआ। आज देख रहे हैं कि पूरे देश के अंदर त्राही त्राही मच गई है। हमारे देश की यह जो सरकार है, जो सांसद हैं, जो विधायक हैं, ये लोग हमेशा ये कहा करते थे कि अगर देश के अंदर आपदा आए तो हम लोगों को कई कई साल तक बैठा करके खिला सकते हैं। लेकिन आज मैं देख रहा हूँ कि जिस तरीके से भूख से बिलबिला करके, भूख से तड़प तड़प करके लोग सड़कों पर निकल करके भूख से बिलबिला रहे हैं, और वहीं जो है हमारे देश के अंदर जो हमारी सरकारें हैं वह उन्हें भूख से शांति नहीं दिला पा रही है। आज मैं देख रहा हूं कि भूख से सड़क पर तड़पते लोगों को अगर खाना खिलाने का काम कोई कर रहा है तो वह देश का किसान कर रहा है। मैं आप लोगों को यह बार बार कहना चाहता हूं कि हमारे देश के जो सांसद हैं, जो विधायक हैं, वह देश के लोगों को मूर्ख बनाते हैं। आज लगातार मैं देख रहा हूं सोशल मीडिया पर लेटर जारी किए जा रहे हैं कई दिनों से, और उसमें यह लिखा जा रहा है कि फला सांसद अपने निधि से सरकार को इतना दिया, फला सांसद अपने निधि से सरकार को इतना दिया। अरे मैं पूछना चाहता हूं इन सांसदों से, इन विधायकों से कि जो तुमने देश के आम जनता की निधि को सरकार को फंड में डाल करके अपना सीना ठोक रहे हो, वो क्या तुम्हारे बाप की निधि है? वो तुम्हारे बाप की निधि है? तुम हम जैसे किसानों के लिए जैसे हम लोग काम करते हैं, हम लोगों को खिला रहे हैं। हम उन सांसदों और विधायकों से ये पूछना चाहते हैं कि जो निधि का पैसा तुम दे के अपना ताल ठोक रहे हो, वह पैसा तुम्हारे बाप का है, वह जनता का पैसा है। लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूं कि तुम्हें बताओ कि तुम अपने बाप के खेत से, अपने बाप के खलिहान से कितना लोगों को दिए हो? 1 रुपए नहीं दिए हो। और वहीं मीडिया हमारी हाय तौबा कर रही है 21 दिन के लॉकडाउन में। ये कह रही है कि जो है अंबानी को लगा हजारों करोड़ का घाटा, अडानी को लगा लाखों करोड़ का घाटा। अरे तुम घाटा दिखा रहे हो, लेकिन हम जैसा किसान आदमी जो सरकार के साथ खड़ा है, तुम्हें बताओ कि 72 साल से हम लोग लगातार घाटे में हैं। 72 साल से जितना बड़ा घाटा हम लोग सहे हैं कि शायद कोई नहीं सहा होगा। तुम लोग हमेशा मुनाफे का काम किए हो। किसान 72 साल से घाटे में है, फांसी लगा रहा है, आत्महत्या कर रहा है, लेकिन फिर भी देश के साथ खड़ा है। आज कोरोना की इस महामारी में देख रहे होगे कि राहत पैकेट अगर बांट रहा है तो किसान बांट रहा है, किसान के बेटे बांट रहे हैं। ये सांसद और विधायक कोरोना के डर से अपने घरों में छिपे हैं। ये सड़क पे निकल के किसी को 2 रुपए का दाल चावल आटा या जो है पूरी सब्जी खिलाने का काम नहीं कर रहे हैं। आप सभी से निवेदन है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।